मुझे क्यों निकाला, क्यों निकाला, आपने निकाला नवाज शरीफ को, दोस्त से बोलो, दोस्त से क्यों भाई क्यों। अब आप बैनर पे लिख लिख के लगाइए ये तो होगा, हाँ ये सब होगा, ये तो होगा। आए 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 मजे आए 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 मजे। आपने निकाला नवाज शरीफ को, आए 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 मजे आए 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 मजे। क्यों निकाला मुझे, क्यों निकाला, जोर से बोलो, जोर से क्यों निकाला मुझे, क्यों निकाला, क्यों निकाला, आपने निकाला नवाज शरीफ को, जोर से बोलो, जोर से क्यों निकाला मुझे, क्यों निकाला, जोर से बोलो, जोर से क्यों निकाला मुझे, क्यों निकाला, क्यों निकाला, आपने निकाला नवाज शरीफ को, जोर से बोलो, क्यों निकाला मुझे, क्यों निकाला, जोर से बोलो, जोर से क्यों निकाला मुझे, क्यों निकाला, क्यों निकाला, आपने निकाला, निकाला, आपने निकाला नवाज शरीफ को, जोर से बोलो, जोर से क्यों भाई क्यों। अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम बैक टू कराची एंगलर्स। तो व्यूअर्स, इसने मुल्क से माल निकाला और मज़े से खाया, और हमने इसको पानी से निकाला और हमने मज़े से खाया। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। विद टन्स ऑफ लव टू माय कराची एंगलर्स फैमिली। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए